भर उन्हाळ्यात कडाक्याच्या उन्हात पावसाळ्याचे दृश्य नांदेड शहरातील मालटेकडी रेल्वे स्टेशन जवळील आज रोजी दुपारी साडेबारा वाजताच्या दरम्यान पहाव्यास मिळाले आहे याबाबत सविस्तर आज मंगळवार दिनांक आठ एप्रिल दोन हजार पंचवीस रोजी दुपारी सव्वा बारा ते साडेबारा वाजताच्या दरम्यान मालटेकडी रेल्वे स्टेशन परिसरातील लक्ष्मीनगर अंडरग्राऊंड ब्रिजमध्ये तुडुम पाणी भरले असल्याचे पाहाव्यास मिळाले आहे या पाण्यातूनच जीव मुठीत घेऊन वाहनधारक येताना जाताना आज दिसले आहेत तर एक दुचाकी स्वार आज दुपारी या अंडरग्राऊंड ब्रिजमधील पाण्यातून येताना दुचाकी घेऊन पडल्याचे दिसून आले आहे एप्रिल महिना सुरू आहे तर भर उन्हाळ्यामध्ये या अंडरग्राऊंड ब्रिजमध्ये तुडूंब पाणी भरल्यामुळे या परिसरातील नागरिकांना ये जा त्रास सहन करावा आहे आपली वाहने बाजूला ठेवून रेल्वे पटरी ओलांडून पलीकडे जावे लागत आहे या दरम्यान मोठ्या प्रमाणात गंभीर अपघात होण्याची सुद्धा दाट शक्यता या ठिकाणी उद्भवली आहे लहान मुलांसह युवकांना याच अंडरग्राऊंड ब्रिजमधून शाळा कॉलेजला ये जा करावी लागते तर महिला पुरुष आणि वयोवृद्ध नागरिकांसाठी सुद्धा हाच मार्ग ये जा करण्यासाठी असल्याने अंडरग्राऊंड ब्रिजमध्ये तुडून भरलेल्या पाण्यामुळे उपरोक्त सर्वांनाच पुलावरून रेल्वेपटरी ओलांडून अलीकडे आणि पलीकडे जावं लागत आहे यामध्ये दुर्घटना होण्याची सुद्धा दाट शक्यता निर्माण झाली आहे या अंडरग्राउंड ब्रिज मध्ये दररोज छोटे मोठे अपघात घडत असून याकडे प्रशासनाने लक्ष देण्याची मागणी आज मंगळवार दिनांक आठ एप्रिल दोन हजार पंचवीस रोजी दुपारी साडेबारा वाजताच्या दरम्यान या परिसरातील लक्ष्मीनगर भाग आणि इस्लामपुरा भागातील नागरिकांनी आपल्या प्रतिक्रियेद्वारे केली आहे आणि जो मार्टिकली ब्रिज अंडर ब्रिजचे अंदर, अंदर पाणी जमा हुआ हाँ सर आप देख सकते हैं क्यों तो ये जो अभी तो बारिश नहीं है बारिश में आप सुन सकते हैं कि बारिश में क्या हाल होगा हमारा क्यों तो हम है कि नहीं इससे बहुत परेशान है और इससे ना महानगर पालिका इसका तोड़गा करती है ना इसका कोई तोड़गा करता है अगर पानी उसके अंदर जमा होता है तो कम से कम एक एक महीना उसके अंदर पानी रहता है और इसके अंदर ऐसे ही आप तो अभी देखे और हम तो रोज ही देखते समझ आओ रोज गिरते पड़ते रो, उसका मतलब कोई बारिश नहीं है कोई इसको देखता नहीं जल्दी और एक महीना तो कंपलसरी पानी रहना ही रहना है आप देखो कम से कम पंद्रह दिन हो गया हो पीछे पानी आया था क्या जब से तो पानी अभी तक वैसा ही और उसका जो तोड़का निकालते ही नहीं उसका कहाँ किधर जाना ले मतलब जो रहता ना उसका किधर तो जाना हो मालूम ही नहीं है करते भी नहीं वो आप हमारे माध्यम से क्या मांगते हैं अब आपके माध्यम से हमारी एक ही गुजारिश है हमारी है पूरे हमारे मोहल्ले वालों की जो आने जाने वाले रोड पे सबकी एक ही गुजारिश है की वो जल्द से जल्द वो आप कमिश्नर साहब से जाकर मतलब आपके जरिए वो जल्द से जल्द काम करके लीजिए हमारी यही अपील है आपसे स्पॉट है ये जो टिपू सुल्तान रोड है जो बरकत कॉम्प्लेक्स रोड से तो इधर माता बिद्री चौक नूरी चौक पे जो रोड है उसके अंदर बीच में जो अंडरग्राउंड ब्रिज है वो ब्रिज में हमेशा मतलब बारह महीने पानी रहता है उसके अंदर तो थोड़ा ना थोड़ा रहता है बारिश में तो कम से कम वो चार पांच महीने तो ब्रिज ही बंद रहता है सीधा इसके लिए वो जल्द से जल्द वो काम करिए आने जाने के लिए बहुत तकलीफ होती है काम को मतलब जो काम जो रोज मजूरदार है उनके लिए आने जाने के लिए रोज परेशानी होती है और जाना है तो घूम के जाना पड़ता है माल्टेगिरी वो ब्रिज से या तो बाफना के ब्रिज से यहाँ से कोई रास्ता भी नहीं है इंसान, ऐसे इंसान बहुत रोज, हर रोज गिरते है, हर रोज. एक दिन ऐसा आदमी नहीं, नहीं गिरता और उसको मारने लगता और उसका नुकसान नहीं होता ये ये है चार दिन से पानी है कोई देख रहे कोई भी नहीं कैसा जा रहे क्या जा रहे है तकलीफ वो देख रहे आ रहे जा रहे परेशानी सभी हाथ छोड़ के पैदल जा रही है गाड़िया छोड़ के तो पैदल से जा रही अब कौन है यहाँ देखने वाला कोई है कि ना जब देखने वाला कोई रहा तो ये गए हुई कोई झांकने खाली नहीं पानी है लोग गिर जा रहे अंदर खड्डे भी है अभी लेडीज जा रही पैदल पटरी क्रॉस करके अरे हम क्या होना हमको ये क्लियर रहा ना दूसरा क्या हमको क्या प्रॉपर्टी होना क्या आने जाने को रास्ते क्लियर हो गए बस तर या संदर्भात संबंधित प्रशासनाशी संपर्क साधण्याचा आम्ही प्रयत्न केला असता कोणाशी संपर्क होऊ शकला नाही